आज मैं आपको एक मजेदार ट्रिक बताने वाला हूँ। व्हाट्सएप पे जब आप किसी को मैसेज करते हो तो आपको अपना नंबर सेव करना पड़ता है, लेकिन आज मैं आपको ऐसा ट्रिक बताऊंगा कि बिना नंबर सेव किए आप किसी को मैसेज कर सकते हो। तो कैसे करना, चलिए मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले तो आपको व्हाट्सएप ओपन कर लेना है। मैं सिक्योरिटी पर्पज के लिए इसको हाइड कर देता हूँ कुछ। अब इसमें आप किसी को कैसे मैसेज करोगे बिना नंबर सेव किए? सिंपल से यहाँ जो आप देख रहे ग्रीन जैसे चैट का सेक्शन, सिंपल से इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ जो देख रहे सर्च आइकॉन, ये सर्च आइकॉन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ आपको जिसको मैसेज करना है उसका नंबर आपको टाइप करना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं किसी का एक मैसेज, मैं एक नंबर टाइप कर लेता हूँ और मैं दिखाता हूँ आपको। अगर उसका उस नंबर पे व्हाट्सअप होगा तो ऐसे आपको दिख जाएगा। देखने के बाद यहाँ जो आप देख रहे चैट, ये चैट पे आप जब क्लिक करोगे तो ऐसे आ जाएगा। उसके बाद आप मैसेज टाइप करके उसको सेंड कर सकते हो बिना नंबर को सेव किए हुए। अब यही ट्रिक आप आईफोन पे कैसे करोगे, क्योंकि आईफोन में ये ट्रिक काम नहीं करता। तो आईफोन का ट्रिक क्या है, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि आपका जो चैट सेक्शन होता है उस पर जो आपका यू होता है, मतलब जो आपका ही नंबर पे होता है जिसको आप सेल्फ मैसेज आप कर सकते हो, सिंपल सा आपको उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जिस नंबर पे आप मैसेज करना चाहते हो, सिंपल सा वो नंबर पहले तो आपको कहीं से कॉपी कर लेना। कॉपी करने के बाद या फिर यहाँ पे टाइप करके आपको सेंड कर लेना उसमें। जैसे मैं यहाँ पे सेंड कर लेता हूँ। नंबर सेंड करने के बाद सिंपल सा आपको उस पर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। उसको यहाँ जो आप देख रहे चैट विथ, ये उस पर आपको सिंपल सा क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ऐसे आ जाएगा, उसके बाद आप उसको मैसेज कर सकते हो। ठीक है, तो वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करना। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। चैनल पर अगर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। पास में जो बेल आइकन, बेल आइकन को प्रेस कर कॉल पर क्लिक कर देना ताकि मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही। तो जय हिंद, वंदे मातरम।